दोस्तों, क्या आपके लैपटॉप का फ़ैन बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ कर रहा है? नो मैटर कि आपका लैपटॉप किस कंपनी का है या किसी का भी नहीं है, अगर आपका फ़ैन जो है बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा है, तो उसके लिए भाई आपको कहीं दुकान पे ले जाने की ज़रूरत नहीं है। खुद आप इसको ठीक कर सकते हो सिर्फ 2 मिनट के अंदर। तो कैसे करना है? देखो, बेसिकली यहाँ मैं लेनोवो का थिंकपैड यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर भी सेम मुझे ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। इसका फ़ैन भाई बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ कर रहा है। इसको ठीक कैसे करना है? उसके लिए आपको यहाँ सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ आपको लिखना है कंट्रोल पैनल। इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा कैटेगरी का। इस पे क्लिक करके यहाँ पे आपको लार्ज आइकन पे क्लिक कर देना है और अब आपको ध्यान से यहाँ पर देखना है। आपके सामने एक पावर ऑप्शन दिखाई दे जाएगा, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये बैलेंस पे आएगा, बैलेंस रिकमेंडेड जो है। यहाँ पे आपको चेंज प्लान सेटिंग पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ चेंज एडवांस सेटिंग, इस पे क्लिक करना है। और आपको यहाँ ध्यान से देखने वाली बात यह है, थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा प्रोसेसर पावर मैनेजमेंट। आपको इस पर क्लिक करना है, इस पर आपको डबल क्लिक करना है और भाई नीचे आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको एक मिनिमम लिखा हुआ है, एक मैक्सिमम लिखा हुआ है। जो मैक्सिमम प्रोसेसर स्टेट है, अब यहाँ पर आने के बाद इस पर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर आपको 100% दिखाई देगा, यानी कि ऑन बैटरी 100% है और प्लग इन पे भी 100% है। अब यहाँ पर ये 100% है, इसका मतलब आपका जो लैपटॉप है वो अपनी 100% पावर यूज़ कर रहा है इसको रन करने में। अगर आप कोई गेमिंग वगैरह खेल लो या फिर इसमें सिस्टम की पावर 100% यूज़ कर रहे हो तो आप उसको 100 रख सकते हो, अदरवाइज उसको आपको यहाँ 60 कर देना है। और ऐसे इसको प्लग इन पे भी 60 करना है। इससे होगा ये कि जब अभी आपका लैपटॉप अपना पूरी पावर यूज़ करेगा तो वो सिर्फ 60% यहाँ पर यूज़ करेगा और इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब ये ट्रिक अप्लाई करते ही आप में से 95% लोगों का काम हो जाएगा, लेकिन फिर भी 5% लोग हैं जो रह जाएंगे। अब उनको क्या करना है, यहाँ ध्यान से देखो एक बार। आपको सर्च पे आ जाना है और यहाँ पे लिखना है ऐड और रिमूव। तो आपको सामने आ जाएगा ऐड और रिमूव प्रोग्राम, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी ऐप आपके यहाँ फालतू की है, मतलब कि जो ऐप आप यहाँ पे यूज़ नहीं करते, उनको आपको अनइंस्टॉल कर देना है। ये वाली ऐप आपके बैकग्राउंड में रन होती रहती हैं, जिससे कि आपके लैपटॉप पर बहुत ज़्यादा ओवरलोड होता है। आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन बैकग्राउंड में ये ऐप इतना लोड डाल देते हैं कि आपका लैपटॉप बहुत ज़्यादा हीट होने लगता है और फिर उसे कूलिंग करने के लिए अपना फ़ैन स्टार्ट कर देता है। इनको इंस्टॉल करने के बाद आपको अपने लैपटॉप को यहाँ पे शट डाउन कर देना है और कम से कम आपको 10 मिनट के बाद इसको आपको ऑन करना है। ये करते ही आपके लैपटॉप का फ़ैन जो होता है आवाज़ कर रहा था वो बंद हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर पहली बार हो सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।